हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ ठीक होंगे। और मेरे चैनल केडी एयर कंप्रेसर पे आने के लिए आप लोगों का फिर से मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद स्वागत करता हूँ। और देखिए, हमारा ना 7.5 का कंप्रेसर है। इसमें हमारी 7.5 की मोटर लगी है। इंजन 160 वाला है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है? प्रॉब्लम ये आ रही है कि देखिए, ऑटो कट ना डायरेक्ट हो गया है। कट मारने के बाद चालू ही रहता है, तो इसलिए ये ख़राब हो गया। आज हम इसको चेंज करेंगे और स्टार्टर की थोड़ी समस्या है, स्टार्टर चेक करेंगे। तो फिलहाल अभी हम इसकी हवा निकाल देते हैं और ये देखते हैं कि इसमें कितना पानी भरा हुआ है। आप देख सकते हैं, मैं दिखाता हूँ।